Hello friends, welcome once again to the English classes. I welcome you to the second part of this beautiful story that we were reading, The Summer of the Beautiful Horse. Okay, we were doing a little bit of a reading. I would like to recap the last paragraph that we have done. My cousin Murad was considered the natural descendant of this man. This man was definitely his uncle. Although Murad's father was Zurab, who was practical and nothing else. That's how it was in our tribe. A man could be the father of his son's flesh, but that did not mean that he was also the father of his spirit. The distribution of the various kinds of spirit of our tribe had been from the beginning capricious and vagrant. Well, a few of you might be wondering what is capricious and vagrant. Now, capricious and vagrant, capricious has got to do with, it has got two meanings. Well, the meaning that is contextually found here in this story is something which is related to a particular tribe, capricious, okay? Something which is related to a particular tribe, or let us say a particular custom or a particular way of life, that is called as capricious. And what do you mean by vagrant? Vagrant is a very common word. It is generally used to describe a person's poverty or being poor, right? Or even you can say that it has got to do with a little bit of somebody who is kind of a beggar or a pauper or a mendicant, right? So, यहाँ पर ये बच्चा जो है वो कह रहा है कौन आराम जो कह रहे हैं कि जो मेरा जो कजिन है मुराद वो मेरे जो चाचा हैं खुसरो उनके तरह ही उसका जो एटीट्यूड था है ना बहुत ही फियरलेस था केयरफ्री था जिंदगी में चीज़ों को जीना जानता था परेशान नहीं होता था किसी भी चीज़ को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता था है कि नहीं लेकिन उसके पिताजी जो थे वो खुसरो नहीं थे वो कौन थे उनका नाम क्या था जुराब था ठीक है और वो ये कहते हैं कि ये जो आदत है या फिर ये जो प्रकृति है ये जो एटीट्यूड है ये हमारे ट्राइब में पहले से ही है कैसे उन्होंने बताया उन्होंने कहा कि वेरियस काइंड्स ऑफ स्पिरिट ऑफ आर ट्राइब हैड बीन फ्रॉम द बिगिनिंग कैप्रिशियस एंड वेग्रेंट बिगिनिंग माने जब से उनका जो ये जो गैरोग्रीनियन ट्राइब है जब से वो आया है तब से उनका जो नेचर है different kinds of nature mostly the kinds of nature have been derived from certain or two different qualities being capricious and vagrant aage kya hua we rode and my cousin murad sang for all anybody knew we were still in the old country where at least according to some of our neighbors we belonged we let the horse run as long as it felt like running at last My cousin Murad said, "Get down. I want to ride alone." तो क्या हुआ? ये दोनों घुड़सवारी करते चले गए। कहाँ पर? वही जो गांव के आसपास का इलाका है, जो शायद उनके ट्राइब को बिलोंग करता है, वहाँ वो लोग चलते चले गए। और मुराद गाना गा रहा था। कुछ देर बाद मुराद ने आराम से ये कहा कि आप उतर जाइए, मुझे अकेले घुड़सवारी करनी है। Please get down. And I wish to ride alone. फिर क्या हुआ? Will you let me ride alone? I asked. मैंने उससे पूछा मुराद से कि क्या तुम मुझे अकेले घुड़सवारी करने दोगे? फिर क्या हुआ? That is up to the horse. My cousin said, "Get down." उसके कजिन ने मुराद ने क्या कहा? कि वो मुझ पे निर्भर नहीं करता. वो डिपेंड करता है घोड़े पे. अगर घोड़ा आपको अलाउ करेगा आप उसकी सवारी करने के लिए तो आप कर सकते हैं. आगे, the horse will let me ride. I said. माने वो सरप्राइज हो गए और सरप्राइज होकर के पूछते हैं क्या घोड़ा मुझे अलाउ करेगा तो घोड़ा तो कोई इंसान है नहीं या फिर घोड़ा मेरा मालिक नहीं है कि वो मुझे अलाउ करे है ना थोड़े से सरप्राइज हो गए आगे वी शुड सी ही सेड डोंट फॉरगेट दैट आई हैव अ वे विद अ हॉर्स आई हैव अ वे विद अ हॉर्स यहां पर मुराद क्या बोल रहे हैं आराम से वो बोल रहे हैं कि देखते हैं आगे क्या होता है और फिर वो कहते हैं ये मत भूलो कि मेरी घोड़ों के साथ बनती है या फिर मैं घोड़ों को अच्छी तरीके से डील करना जानता हूं ये बात वो बोल रहे हैं फिर क्या हुआ फॉर द सेक ऑफ योर सेफ्टी ही सेड लेट अस होप सो गेट डाउन ऑल राइट आई सेड बट रिमेंबर यू हैव गॉट टू लेट मी ट्राई टू राइड अलोन दोनों में ऐसे ही बातें हो रही हैं और मुराद ने आराम को कहा कि देखते हैं घोड़ा आपको उसकी सवारी करनी देती है या नहीं देती या देता है या नहीं देता और उसके बाद मुराद कहते हैं कि ठीक है लेकिन फिर भी तुम्हें मुझे घुड़सवारी करने अलाउ करनी पड़ेगी
ठीक आगे क्या हुआ, I got down and my cousin Murad kicked his heels into the horse and shouted, Wazire, run. तो उन्होंने क्या किया, आराम उतर गए घोड़े से और मुराद घोड़े पर सवार हो गए और उन्होंने अपने दोनों जो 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 ठुड्डियाँ होती हैं ना हील्स, उनको दोनों ने दोनों को घोड़ों को मारा, घोड़े को मारा और उन्होंने उसको उसको कहा, क्या कहा, वजीरे चलो, वजीरे माने वजीर, ये तो आपने ज़रूर सुना होगा, वजीर नेसेसरीली मीन्स मिनिस्टर, या फिर यहाँ पर उन्होंने शायद उस घोड़े को नाम अपने से प्यार से उन्होंने घोड़े को नाम दिया था वजीरे, तो उन्होंने कहा वजीरे रन। फिर क्या हुआ, द हॉर्स स्टूड ऑन इट्स हाइंड लेग्स स्नॉर्टेड एंड बर्स्ट इनटू अ फ्यूरी ऑफ स्पीड दैट वाज द लवलीस्ट थिंग आई हैड एवर सीन, माय कजिन मुराद रेस्ड द हॉर्स अक्रॉस अ फील्ड ऑफ ड्राई ग्रास टू एन इरिगेशन डिच क्रॉस द डिच ऑन द हॉर्स एंड 5 मिनट्स लेटर रिटर्न ड्रिपिंग वेट। तो क्या हुआ यहां पर देखिए बच्चे, द हॉर्स स्टूड ऑन इट्स हाइंड लेग्स स्नॉर्टेड and burst into a fury of speed. Hind legs, पिछले दोनों घोड़ों में खड़ा होकर के जैसे सामने का पैर उठा देता है वैसे घोड़ा खड़ा हो गया। उसके बाद snorted, snorted माने का जोर से जो नाक से या nasal cavity से जोर से हवा बाहर छोड़ना है ना, उसको snorted कहते हैं, एक आवाज निकलती है घोड़े की उसी को, actually the horse the noise of a horse is called as a neigh, N-E-I-G-H, ठीक। स्नॉट माने हवा, जो सिनेमा वगैरह में दिखाते हैं ना कि घोड़ा एकदम जोश के मारे उड़ गया है तो उसके नाकों से यू नो उसके नथुनों से बहुत जोर से हवा निकल रही है, उसी तरह स्नॉटेड एंड बर्स्ट इनटू स्पीड। तो आगे चल करके 5 मिनट वो ऐसे एक इरिगेशन डिच था, शायद एक कैनाल बनने जैसा सिस्टम कुछ था, वहां पर वो चलते चले गए, कौन है ये मुराद जो है, और फिर उसको क्रॉस करके 5 मिनट बाद जब वो वापस आए तो वो पूरे के पूरे भींगे हुए थे। द सन वॉज कमिंग अप, Now it's my turn to ride, I said. My cousin Murad got off the horse. Ride, he said. ये तो समझ गया आप सब लोग, the sun was coming up, मैंने सवेरे सवेरे तड़के भोर हो चुकी थी, सूरज उग चुका था ऊपर, तो उन्होंने आकर के मुराद जब वापस आए घोड़े के साथ तब आराम ने ये कहा कि अब तुम उतर जाओ, मेरी बारी है, मैं घुड़सवारी करूँगा। तो फिर मुराद ने कहा ठीक है आप घुड़सवारी कीजिए। I leaped to the back of the horse and for a moment knew the most awful fear imaginable. The horse did not move. बच्चे यहाँ पर एक चीज आपको बताना चाहूंगा, I leaped to the back of the horse लिखा है, leaped to, leaped to the back of the horse, ठीक है। अगर back of the horse है या किसी सवारी के बारे में हम बात कर रहे हैं तो टू नहीं होता है, यहां पर ये गलत लिखा है, क्या होता है, ऑन टू होता है। आई लीप्ड ऑन टू द बैक ऑफ द हॉर्स, याद रखना हमेशा प्रीपोजिशंस जब हम करेंगे ग्रामर सेक्शन में तब हम लोग पढ़ेंगे कि क्यों होता है, उसके टेक्निकलिटीज क्या हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो क्या हुआ, जब वो घोड़े के ऊपर चढ़े तो वो थोड़ा सा क्या हुआ, द मोस्ट ऑफुल फियर इमेजिनेबल, माने वो कहते हैं कि जब मैं घोड़े के ऊपर सवार हो गया, जब बैठा, तब मुझे अजीब सा डर लगने लगा जो कि आज तक मैंने कभी महसूस नहीं किया था। वो क्यों, क्योंकि द हॉर्स डिड नॉट मूव, घोड़ा जो है बिल्कुल शांत चुपचाप खड़ा था, कोई मूवमेंट नहीं। तो अगर शांत खड़ा है, कोई मूवमेंट है नहीं, तो यहां पर आराम घबराए क्यों या डरे क्यों, आप सोच सकते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। किक इन टू हिज मसल्स माई कजिन मुराद सेड, What are you waiting for? We've got to take him back before everybody in the world is up and about. Up and about. Up and about. ठीक है? Up and about क्या है बच्चे? Up and about. It is almost kind of a phrasal verb, but it's not technically a phrasal verb. What is it? It is an idiomatic expression. Up and about माने खड़े हो जाना, व्यस्त हो जाना, जाग जाना, बिजी हो जाना, उसी को कहा जाता है अप एंड अबाउट। तो अभी मुराद ने आराम से क्या कहा, उन्होंने फरमाया कि आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, घोड़े के जो मसल्स हैं मैंने उसके उसके सीने में अपनी जो ठुड्डियां हैं मारिए, तब तो घोड़ा चलेगा, आप किस बात के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि वक्त होने चला है, सब लोग उठ जाएंगे,
बिफोर एवरीबडी एल्स इज अप एंड अबाउट। सब लोग उठ जाएंगे, जान जाएंगे कि हम लोग ये घोड़ा जो है लेकर के आए हैं और इसको इसकी सवारी कर रहे हैं, है ना। फिर क्या हुआ, आई किक्ड इनटू द मसल्स ऑफ द हॉर्स, वंस अगेन इट रियर्ड एंड स्नॉटेड। रियर्ड, आर ई ए आर ई डी, रियर माने क्या है, मतलब रियर माने पीछे होता है ना, यहाँ पर वर्ब के हिसाब से यूज हुआ है। रियर माने वही, अपने पिछले दोनों पैरों से, दोनों पैरों के सहारे वो खड़ा हो गया, स्नॉटेड, और फिर से वो आगे बढ़ा। उसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, बोल रहे हैं। फिर क्या हुआ, देन इट बिगैन टू रन, आई डिडंट नो व्हाट टू डू, इंस्टेड ऑफ रनिंग अक्रॉस द फील्ड टू द इरिगेशन डिच, द हॉर्स रैन डाउन द रोड टू द वाइन यार्ड ऑफ दिकरान हलाबियान, वेयर इट बिगैन टू लीप ओवर वाइन्स, द हॉर्स लीप्ड ओवर 7 वाइन्स बिफोर आई फेल, देन इट कंटिन्यूड रनिंग। तो क्या हुआ, देखिए ये बहुत एक मजाकिया वाक्य है। तो यहाँ पर घोड़ा जो है वो चलता चला गया, इस बारी वो इरिगेशन डिच की तरफ, वो जो कैनाल वगैरह थे वो कैनल्स की तरफ वो गए नहीं, लेकिन वाइनयार्ड की तरफ गए। किसके वाइनयार्ड की तरफ, कोई एक इंसान है जिनका नाम लिखा है वाइनयार्ड ऑफ दिकरान हलाबियान, या तो आई डोंट नो, प्रोबेबली दिस इज द नेम ऑफ अ पर्सन, और प्रोबेबली दिस इज द नेम ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस, अ स्मॉल लोकैलिटी इन देयर, क्या बोलते हैं, कंट्री साइड, है ना, उनके गाँव में शायद कोई एक लोकैलिटी है दिकरान हलाबियान बोल करके कुछ भी, या फिर शायद किसी एक इंसान का वाइनयार्ड है। वाइनयार्ड माने क्या है बच्चे, अंगूर जहाँ पर उगाए जाते हैं ना, वाइनयार्ड, अंगूर से वाइन बनता है, अलग अलग चीज़ें बनती हैं। तो वो वाइनयार्ड की तरफ वो घोड़ा जो है भागता चला गया, और उसके बाद क्या हुआ, वो जो वाइनयार्ड्स हैं, वाइनयार्ड्स के ऊपर वो कूदने लगा, छलांग मारने लगा, है ना, जैसे शो जंपिंग होता है। मैंने पिछली दफ़ा कहा था आपसे कि इक्वेस्ट्रियन इवेंट्स होते हैं, शो जंपिंग होता है, तो उसी तरह एक घोड़ा जो है वाइनयार्ड्स के ऊपर कूदता चला गया। एंड ही जंप और ही लीप ओवर 7 वाइनयार्ड्स। उसके बाद ये आराम जो है, जो घोड़सवार सवारी कर रहे थे, वो घोड़े से गिर पड़े, लेकिन घोड़ा फिर भी रुका नहीं, उनके गिरने के बाद वो भागता चला गया। अब क्या हुआ, माई कजिन मुराद केम रनिंग डाउन द रोड, आई एम नॉट वरीड अबाउट यू, ही शाउटेड, वी हैव गॉट टू गेट दैट हॉर्स, यू गॉट दिस वे एंड आई विल गो दिस वे, इफ यू कम अपॉन हिम बी काइंडली आई विल बी नियर। ठीक है, तो मुराद आ गए वहां, सीधी सी बात है, ये हम सब लोगों के बचपन की कहानी है। ये और बात है कि शायद हम में से कोई बचपन में घुड़सवारी नहीं किए हैं हमने, मैं तो नहीं किया हूँ। आप में से अगर कोई ऐसे किस्मत वाले हैं जिन्होंने घुड़सवारी कर रखी है तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी ये तो मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि हम में से किसी ने घोड़े को चुराया नहीं किसी के घर से, है ना, चोरी करके घुड़सवारी की नहीं तो, लेकिन क्या की है, साइकिलें तो ज़रूर चुराई हैं, किसी कोई चाचा आ गए, मामा आ गए, कोई अंकल आ गए तो उनकी साइकिल लेकर के भाग गए, साइकिल सीखने के लिए या चलाने के लिए या जो भी मस्ती करने के लिए। तो कभी कभार ऐसा भी हुआ होगा आप लोगों के साथ कि गिर पड़े साइकिल से, है ना, और साइकिल के कुछ कल पुर्जे टूट गए या निकल गए, तो फिर जो परेशानी होती है वही परेशानी इन लोगों को हो रही है। बहरहाल ये बात और है कि वहाँ पर घोड़े को चोट नहीं आई लेकिन घोड़ा भाग गया। अब हमारे पास तो ये बहाना होता था कि भाई साइकिल कम से कम है तो सही, उसको ठीक तो कर सकते हैं, मुरम्मत तो कर सकते हैं। अभी अगर साइकिल भाग ही जाए और आपको साइकिल ढूंढनी पड़े तो आप सोच सकते हैं कि परेशानी क्या होगी। तो उसी बात के लिए मुराद आकर के भागते भागते आराम के पास आए जहाँ वो गिरे हुए थे, आकर के उन्होंने उनसे कहा, आई एम नॉट वरीड अबाउट यू, मैं तुम्हारे लिए परेशान नहीं हूँ कि तुम घोड़े से गिर गए या चोट वोट लगी है कुछ भी, बट वी नीड टू फाइंड दैट हॉर्स, हमको उस घोड़े को ढूंढनी होगी। और उन्होंने क्या कहा, आई विल गो दिस वे यू टेक दैट, माने मैं इस रास्ते जाऊंगा घोड़े को ढूंढने के लिए, आप उस रास्ते चलिए, और अगर आप वो घोड़े के पास पहुंचे हैं सो बी काइंडली माने उसके साथ शांति से बर्ताव करना, गुस्सा मत होना, चिल्लाना मत या मारने की कोशिश मत करना, आई विल बी नियर यू, मैं पहुंच जाऊंगा। फिर क्या हुआ, आई कंटिन्यू डाउन द रोड एंड माई कजिन मुराद went across the field towards the irrigation ditch. It took him half an hour to find the horse and bring him back. All right, he said, jump on. The whole world is awake now. What will we do? I said. Well, he said, we'll either take him back or hide him until tomorrow morning. He did not sound worried and I knew he would hide him and not take him back. Not for a while at any rate. So kya hua? Irrigation ditch ki taraf bhaage. Murad, aaram shayad dusri taraf gaye. आधे घंटे बाद मुराद घोड़े को लेकर के वापस आए, आकर के वो आराम से क्या बोलते हैं,
बोलते हैं कि चलिए बैठिए निकलते हैं, सब लोग उठ गए होंगे, सवेरा हो चुका है। उसके बाद आराम पूछते हैं मुराद से कि अब हम क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा कि देखिए हमको घोड़े को तो लौटाना है, लेकिन आज का दिन शायद हमको इसे छिपाना होगा, कल हम सवेरे लौटा देंगे। तो आराम के दिमाग में, मुराद के आराम के दिमाग में क्या चल रहा है, आराम समझ गए कि आज तो ये बंदा इस घोड़े को लौटाने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि घुड़सवारी का मजा उसने ले लिया है और उसके मन में ये ललक जागती होगी कि मैं अगर आज दिन भर घोड़े को रख लूँ तो और थोड़ी सी सवारी कर पाऊंगा, है ना। वो जब हम लोग बच्चे थे तब हमारे मन में भी वो ललक खुलती थी, लोभ होता था, है ना। आगे क्या है, उसने कहा कि आराम ने मुराद से क्या फरमाया कि वेयर विल बी हाइडिंग, आई सी हम लोग उसको छिपाएंगे तो छिपाएंगे कहाँ। और मुराद ने तुरंत कहा आई नो ए प्लेस, ही सेड मुझे एक जगह मालूम है जहाँ पर हम घोड़े को छिपा सकते हैं। हाउ लॉन्ग अगो डिड यू स्टील दिस हॉर्स, आई सेड मैंने सवाल पूछा अपने भाई से कि कब तुमने चोरी की इस घोड़े की। आगे इट सडनली डॉन ऑन मी दैट ही हैड बीन टेकिंग दिस अर्ली मॉर्निंग राइड्स फॉर सम टाइम एंड हैड कम फॉर मी दिस मॉर्निंग ओनली बिकॉज ही न्यू हाउ मच आई लॉन्ग टू राइड। मुझे ये बात पता चली कि ये मेरा भाई मुराद जो है इसने घोड़े को कई दिनों से चुरा करके रखा है अपने पास, उसकी सवारी कर रहा है और आज सवेरे ही ये घोड़े को लेकर के मेरे पास आया है। किस लिए? क्योंकि वो जानता है कि मेरी कितनी बड़ी दिली ख्वाहिश है कि मैं कभी एक घोड़े की सवारी कर पाऊँ। लॉन्ग टू राइड द हॉर्स, लॉन्ग माने सिर्फ लंबा नहीं है बाबू, है ना। लॉन्ग इन इंग्लिश ऑल्सो मीन्स टू विश फॉर समथिंग अर्नेस्टली, टू डिजायर फॉर समथिंग अर्नेस्टली, टू वॉन्ट समथिंग डीपली, है ना। लॉन्गिंग जिसको कहते हैं, लॉन्ग आई लॉन्ग फॉर आइसक्रीम्स, या फिर ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन आई लॉन्ग फॉर क्या बोलते हैं गुपचुप पानी पूरी, है ना। तो इसी तरह कैसे हम लोग जाकर के आराम से बैठ करके कैसे बिंदास खाते थे, देखिए छोटी छोटी बातें जिंदगी में कभी कभार कितनी दुर्लभ नजर आती हैं, है ना, कितना डिस्टेंट नजर आता है। गुपचुप खाना या पानी पूरी खाना कितनी बढ़िया बात है, रोजमर्रे की जिंदगी की बात है। कॉलेज जा रहे हैं, स्कूल से वापस आ रहे हैं, कहीं रुक गए, 10 रुपए का 20 रुपए का गुपचुप पानी पूरी खा लिए, मजा आ गया दोस्तों के साथ। लेकिन आज करीब 3-4 महीने हो गए गुपचुप का ठेला ही नजर नहीं आया, है ना। उसी तरह जो भी हो, लॉन्गिंग माने किसी चीज को दिली ख्वाहिश रखना कि मैं ये करूंगा, ये लाऊंगा, देखूंगा, जाऊंगा, जो भी, है ना। उसके बाद क्या है, हु सेड एनीथिंग अबाउट स्टीलिंग ए हॉर्स, ही सेड। तो मुराद ने तुरंत क्या कहा, ये तुमसे किसने कहा कि घोड़े को चुराना है या घोड़े को चुराया गया है, ये किसने फरमा दिया भाई। आगे एनी हाउ आई सेड हाउ लॉन्ग अगो डिड यू बिगिन राइडिंग एवरी मॉर्निंग। उसने फिर से सवाल किया आराम ने मुराद से, क्या सवाल किया, क्या अच्छा ठीक है उसको छोड़ो, मुझे ये बताओ कि तुम कितने दिनों से सवेरे सवेरे घुड़सवारी करते आ रहे हो। आगे नॉट अंटिल दिस मॉर्निंग ही सेड, उसने क्या कहा कि आज सवेरे ही, तो क्या आज से पहले तो किया नहीं। आर यू टेलिंग द ट्रूथ, आई सेड मैंने सवाल पूछा उससे, तुम सच बोल रहे हो। आगे ऑफ कोर्स नॉट, ही सेड बट इफ वी आर फाउंड आउट दैट्स व्हाट यू आर टू से, आई डोंट वॉन्ट बोथ ऑफ अस टू बी लायर्स, All you know is that we started riding this morning. जब आराम ने मुराद से ये कहा कि क्या तुम सच बोल रहे हो, तो मुराद ने क्या कहा, सीधी सी बात है, मैं झूठ बोल रहा हूँ, सच थोड़ी बोल रहा हूँ, तुम अजीब बेवकूफ हो यार। फिर उन्होंने क्या कहा, लेकिन अगर और कोई तुमसे ये पूछे तो तुमने यही फरमाना है, क्या फरमाना है कि भैया आज सवेरे ही हम लोग घुड़सवारी किए, है ना, वरना फिर क्या होगा, इट विल बी ए सिचुएशन ऑफ दैट क्लीशेड स्टेटमेंट, लाया लाया पैंट समझता है, है ना। उसी तरीके की हालत हो जाएगी कि भाई चोरी पकड़ी गई, झूठ पकड़ा गया। तो उसने उनको क्या कहा, मुराद ने आराम से कहा कि देखो भाई घोड़ा तो चोरी कर रखी है, ये तो तुमको पता है, तुम ऑब्वियसली बात को लेकर के सवाल बार बार पूछे जा रहे हो, लेकिन अगर कोई भी बंदा आकर के आपसे पूछता है कि आप लोग घुड़सवारी कब से कर रहे हैं, तो आपने क्या कहना है कि आज सवेरे ही हम लोग घुड़सवारी किए पहली दफा, ठीक। आगे क्या है, ऑल राइट आई सेड ही वॉक्ड द हॉर्स क्वाइटली टू द बार्न ऑफ अ डिजर्टेड वाइनयार्ड व्हिच एट वन टाइम हैड बीन द प्राइड ऑफ अ फार्मर नेम्ड फेतवाईजान। ओके, देयर वर सम ओट्स एंड ड्राई अल्फाल्फा इन द बार्न। अच्छा, तो इन्होंने कहा था, मुराद ने आराम से कहा था कि क्या है, मुझे एक जगह मालूम है जहां पर हम घोड़े को जाकर के छिपा सकते हैं,
तो घोड़े को लेकर के वो वहीं गए। एक पुराना वाइन यार्ड था, वो किसी एक फार्मर हैं, उनका नाम क्या था, फेतवाजियान, जो भी हो, वट एवर इट इज आर्मीनियन नेम, पार्डन मी फॉर माई होपलेस प्रोनाउंसिएशन ऑफ आर्मीनियन, आई डोंट नो आर्मीनियन, जो भी हो, फेतवाजियान, तो उनके पास जा करके एक डेजर्टेड वाइन यार्ड, यहाँ वहाँ पर आज कोई रहता नहीं है, वहाँ पर लोग जाते नहीं हैं, शायद काम नहीं होता, उसको डेजर्ट कर दिया गया है, छोड़ दिया गया है, वहाँ पर लेकर के गए। वहाँ पर क्या था, देयर वर सम ड्राई ओट्स है ना, ओट्स थे, एंड ड्राई अल्फाल्फा, अल्फाल्फा इज अ काइंड ऑफ अ फ्रूट, इट्स अ काइंड ऑफ अ फ्रूट, ओके, इन द बार्न। बार्न माने क्या है, बार्न माने हिंदी में उसको क्या बोलते हैं, ये मुझे पता तो है लेकिन मैं भूल गया हूँ, हमारे लैंग्वेज में बता देता हूँ, आमर बाबू चास जमी पाखरे गुटे जनिष्ट थे से खोला वाली बोली, तो मैंने सुनी थी वो खोला, जहाँ पर यू नो धान वगैरह जो है, चावल वगैरह रखा जाता है, उसको बार्न कहते हैं, जहाँ पर हम लोग स्टोर करते हैं चीज़ें, रखते हैं, ओपन होता है वो खेतों के पास, उसको बार्न कहा गया है ना। तो जो भी हो वहाँ पर था, वी बिगैन वॉकिंग होम, इट वॉजंट ईजी ही से टू गेट द हॉर्स टू बिहेव सो नाइसली, एट फर्स्ट इट वॉन्टेड टू रन वाइल्ड, बट एज आई हैव टोल्ड यू आई हैव अ वे विद द हॉर्स, I can get it to want to do anything I want it to do. Horses understand me. तो फिर चलते चले गए वो लोग, वहाँ रास्ते में जा रहे हैं, छोटी मोटी बातें कर रहे हैं, तो फिर ये मुराद जो है आराम से क्या फरमा रहे हैं, उन्होंने कहा कि देखो पहले तो ये घोड़ा जो है बहुत तेज भागना चाहता था, लेकिन मैंने उसको पकड़ लिया और मैंने उसको काबू में कर दिया, अपने काबू में कर लिया, और वो अब वही करता है जो मैं चाहता हूँ कि वो करे। मैंने तो तुमसे कह ही रखा था कि मेरी घोड़ों के साथ बनती है ना। तो ही वॉज ट्राइंग टू शो ऑफ अ लिटिल बिट और ब्रैग अ लिटिल बिट अबाउट हिज हॉर्स राइडिंग स्किल्स और हिज वे विद द हॉर्सेस, राइट। तो उन्होंने क्या कहा, आखिर में बोलते हैं कि हॉर्सेस अंडरस्टैंड मी, घोड़े मुझे समझते हैं। ये एक्चुअली अगर आप देखो टेक्निकली तो हॉर्स राइडिंग में ये कहा जाता है कि हॉर्सेस एक्चुअली डू अंडरस्टैंड पीपल, फॉर दैट मैटर डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स डू अंडरस्टैंड पीपल, वरना फिर उनका उनकी बात वो मानते नहीं। एंड एस्पेशली हॉर्सेस, व्हाई, बिकॉज़ दे आर वेरी मूडी एनिमल्स, हॉर्सेस आर जनरली वेरी मूडी एनिमल्स, है ना। अगर आप थोड़ा सा रिसर्च भी करोगे गूगल वगैरह में, यूट्यूब वगैरह में, आप लोग देखोगे कि घोड़ों को बहुत ही मतलब दे आर रियली पैम्पर्ड, है ना, पैम्पर्ड। उनको चॉकलेट्स दिए जाते हैं खाने के लिए, ग्रूमिंग बहुत अच्छी तरीके से की जाती है, हर रोज दो दफा नहाया जाता है, जो लोग अच्छे से यू नो घुड़सवारी करते हैं या घोड़े के फार्म्स होते हैं, फॉर दैट मैटर यू कैन सी इट ऑन यू वॉच इट ऑन यूट्यूब, मिस्टर रविंद्र जडेजा क्रिकेटर जो हैं, है ना, रविंद्र जडेजा का भी एक फार्म हाउस है, घोड़े का फार्म हाउस, वहाँ पर काफ़ी सारे वीडियोज भी वो छोड़ते रहते हैं। और एक जो एक्टर है रणदीप हुडा, है ना, उनका भी एक ऐसा फार्म हाउस है, आप देख सकते हो वहाँ पर कैसे घोड़ों को ट्रीट किया जाता है, अच्छे से यू नो दुलार से प्यार से पुचकार करके उनको रखा जाता है। उसी तरह बोलते हैं हॉर्सेस अंडरस्टैंड मी, मतलब मेरी और घोड़ों की जमती है, बनती है। आगे क्या है, आराम पूछ रहे हैं मुराद से, हाउ डू यू डू इट, आई सेड आई हैव एन अंडरस्टैंडिंग विद अ हॉर्स, ही सेड यस बट व्हाट सॉर्ट ऑफ एन अंडरस्टैंडिंग, आई सेड अ सिंपल एंड ऑनेस्ट वन, ही सेड वेल, आई सेड आई विश आई न्यू हाउ टू रीच एन अंडरस्टैंडिंग लाइक दैट विद अ हॉर्स, यू आर स्टिल अ स्मॉल बॉय, ही सेड When you get to be 13, you will know how to do it. I went home and ate a hearty breakfast. छोटी मोटी बात वही वो पूछ रहे हैं कि तुम्हारे घोड़ों के साथ कैसे बनती है, काश मेरी भी ऐसे घोड़ों के साथ बनती। तो उन्होंने कहा कि बन जाएगी, टेंशन मत लो, तुम और थोड़े से बड़े हो जाओ, 13 साल के हो जाओगे तो शायद तुम्हारी घोड़ों के साथ बन जाएगी, घोड़ों को तुम समझने लगोगे, घोड़े तुमको समझने लगेंगे, सो ऑन एंड सो फोर्थ। उसके बाद क्या हुआ, दोनों के दोनों घर वापस आए और ये आराम बोल रहे हैं कि मैं घर आकर के आई हैड अ हार्टी ब्रेकफास्ट, हार्टी HEARTY, हार्टी माने यहां पर क्या है, दिल को खुश करने वाला, हार्टी अच्छा पूरा पेट भरा जैसे, हार्टी ब्रेकफास्ट, हम लोग कहते हैं ना हार्टी कंग्रेचुलेशन टू यू, उसी तरह आई हैड अ हार्टी ब्रेकफास्ट। ठीक है, आज हम यहां तक पढ़ेंगे बच्चे, देयर इज अ लिटिल बिट मोर, वी विल फिनिश इट इन Lesson number 3, ठीक है। जो भी आप लोगों के डाउट्स हों, फील फ्री टू आस्क मी, एंड इफ देर आर एनी अदर वर्ड्स विच यू फाइंड कॉम्प्लिकेटेड और इफ देर इज एनी पार्ट विच नीड्स टू बी एक्सप्लेन फर्दर, प्लीज डू लेट मी नो, ओके।
I hope and pray that you're all doing well, doing your tasks sincerely, attending to your classes sincerely and honestly, and एग्जाम्स तो खत्म हो चुके हैं, रिजल्ट्स तो निकल चुके हैं, उसके निकल चुके हैं, उसके बाद तो कर भी चुके हैं हम लोग, है ना। अभी थोड़ा सा सीरियस बन जाइए, थोड़ा सा पढ़ाई कीजिए। आप लोगों के शायद मुझे जो लगता है महीने भर के अंदर एक ऑनलाइन टेस्ट भी हो सकता है, तो उस हिसाब से प्रिपेयर कीजिए। डो नॉट टेक इट टू सीरियसली, डोंट टेक इट टू लाइटली ईदर। ऑलराइट, सो बी हैप्पी, डू योर वर्क, हैव गुड फूड, stay home, not venture out if it is not really really necessary, and keep smiling. All right, see you all in the next class. Good job. Thank you.